नमस्कार दोस्तों, ये मैंने एक मिनी कीबोर्ड है जो फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और आज मुझे ये डिलीवर हो गया। ठीक है, तो ये दोस्तों मुझे कम से कम 400 या 500 रुपये लगे थे। मैं आपको बता दूंगा प्राइस कितना है, दिखा दूंगा और इसका जो लिंक होगा मैं वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप भी वहाँ से बाई कर सकते हो। दोस्तों मैंने फ्लिपकार्ट से इसलिए ऑर्डर किया क्योंकि अमेज़न में ये कम से कम 1100 या 1500 रुपये आई थिंक लग रहा था, तो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर दिया। तो चलिए इसका अनबॉक्स कर लेते हैं और एक छोटा सा रिव्यू आपको दिखा दूंगा, ठीक है, कैसा काम करता है कैसा नहीं। और इसमें शायद मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ। और दोस्तों ये OTG है, इससे ही अनबॉक्स कर लेते हैं, ठीक है। और दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये इसका जो प्राइस होगा वो फ्लिपकार्ट से इसलिए मैंने ऑर्डर किया क्योंकि इसमें जो कम प्राइस था इसलिए ऑर्डर किया, और अमेज़न में इसका प्राइस जो था वो बहुत हाई था, ठीक है, तो इसलिए मैंने अमेज़न से ऑर्डर नहीं किया। क्योंकि मैं आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। देखो ये है एक मिनी कीबोर्ड, ठीक है, और पैकेट में कुछ नहीं, तो ये मिनी कीबोर्ड है। और दोस्तों मैंने आपको बताना भूल गया, पैकेज देखिए कैसा है, ये ऐसा पैकेज। फ्लिपकार्ट का एक ही तरह का जो मेरे को कभी अच्छा नहीं लगता, वो पैकेजिंग कभी ठीक नहीं होता इसका। तो चलिए इसका अनबॉक्स कर लेते हैं, देखते हैं इसका तो अनबॉक्स तो हुआ है, खुला ही हुआ है, कोई सील नहीं कुछ नहीं, देखो कोई सील नहीं। तो ये है वो मिनी कीबोर्ड जो इसको आप OTG, ठीक है, OTG के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। इसका कोई ब्लूटूथ वाईफाई नहीं है, ठीक है। और इसके साथ आप गेम खेल सकते हैं या नहीं मैं आपको वो बता दूंगा। तो अगर आपको देख लेते हैं यहाँ पे, तो बैक लाइट है, बहुत लाइट, शायद RGB लाइट होगा। हाँ ये देखो, ग्रीन रेड और ब्लू लाइट होगा, ठीक है। तो चलो अभी देखते हैं। आई थिंक इसमें गेम ठीक से खेला नहीं जाएगा, फिर भी देख लेंगे। मेरे पास एक गेम होगा शायद। तो यहाँ पे ये है कीबोर्ड, ये कीबोर्ड, ये है इसका चार्जर, और ये है शायद एक कुछ पेपर। देखते हैं इसमें क्या है। इसका मैनुअल है, पैड, PC, टैबलेट, एंड्रॉयड TV बॉक्स, मोबाइल फ़ोन, Xbox, इसमें PS3 तक आप कनेक्ट कर सकते हो। 4 या 5 लिखा नहीं है शायद। ओनली 2G सपोर्ट ई का इसमें ये क्या है ब्रो, HDP PC, ठीक है, कनेक्टिंग, ठीक है। तो इसमें लिखा है ओनली 2G सपोर्ट, 2G फ़ोन, पैड, PC और Xbox। ये देखो PS3, ठीक है, देखते हैं। और शायद इसमें हाँ ये क्या है, प्रॉब्लम्स, अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, ठीक है। इसको बाद में देखते हैं। ये रहा कीबोर्ड, इसको देखो, साउंड आ रहा है, कीबोर्ड का साउंड आ रहा है, देखो। और ये है माउस पैड, ठीक है, जो इसमें लिखा हुआ है पर L2 R 3 फिंगर, 2 फिंगर, 1 फिंगर। ये माउस, म्यूट, मेल, इंटरनेट, सर्च, फुल प्लस मैनेज, म्यूज़िक बटन, और ER फंक्शन मेल, ओके, ठीक है। ये देखो CTRL और डिलीट कंट्रोल का जो कंप्यूटर में होता है ना, टास्क में जो ओपन करने के लिए। और कुछ देखते हैं। विंडोज़ पेज अप, पेज डाउन, माउस लेफ्ट राइट, यहाँ पे भी है लेफ्ट राइट, ठीक है। और पीछे की तरफ ये था, ये थोड़ा ग्रिप टाइप,
ये शायद बैटरी होगा, देखते ओपन करते। ये देखो, वाह याद आया इसको देख कर कुछ? कौन सा बैटरी पता ना? ये वो वाला पता है जो नोकिया में होता था ना सही है, नोकिया का बैटरी चिपका दिया, पता है ना? ये याद आ रहा है कुछ? और ये देखो, ये तो शायद OTG में लगेगा, देखो हाँ ये OTG में लगेगा। ओ आप पेंसिल बैटरी भी यूज़ कर सकते हो, ये देखो तो भी ठीक है, और चार्ज भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसी को ही अभी लगा कर रखते हैं। किस तरफ लगेगा? इस तरफ लग गया, हाँ वो लग गया, ठीक है। इसको लगाते हैं। तो दोस्तों इसमें मैंने OTG कनेक्ट कर लिया इस मोबाइल पे, ठीक है। और ये मोबाइल Redmi Note 4 है, पुराना मॉडल है, ठीक है। फिर भी देखते हैं, यही मिला तो इसमें ही काम चला लेते हैं। तो इसे अभी ऑन कर लेते हैं। इसका ऑन बटन शायद ऊपर है, ये देखो ये है ऑन बटन, इसको ऑन कर लेते हैं। हाँ ऑन हो गया, ठीक है। अभी माउस पॉइंटर तो नहीं है यहाँ, ठीक है। देखते हैं माउस का ये है, ये लॉक हो गया, रुको। देखते हैं माउस आता है नहीं आता है। देखते हैं माउस बटन, हाँ ये देखो माउस आ गया। हाँ देखो अभी दिखाता हूँ, ये माउस बटन है, ठीक है, आ गया। और ये देखो काम कर रहा है, ठीक है। तो अगर मैं म्यूज़िक को ओपन सेटिंग को ओपन करता हूँ, इसको देखो टैप करूँगा, ये देखो कर। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा माउस आ जा रहा है, ठीक है। और रुको इसको ऑन कर लूँ, ऑफ कर दिया था, हाँ ऑन हो गया। और मैंने OTG लगा दिया। और ये माउस को देखते हैं, ये देखो माउस आ गया और काम कर रहा है, ठीक है। और अगर मैं सेटिंग को ओपन करूँ तो ये रहा, और ओपन हो रहा है, ठीक है। अच्छा बैक करने के लिए कोई स्विच मुझे अभी तक नहीं लगा। ये सी अगर प्रेस करूँ तो नहीं हो रहा है, डेल प्रेस करूँ बैक नहीं हो रहा है, बैक नहीं हो रहा है, ठीक है। अभी देख लेते हैं, जैसे कि मेल, हाँ मेल ओपन हो रहा है। अभी ये होम बटन कैसा पता नहीं। ये म्यूज़िक नहीं आ रहा है, आ रहा है। ठीक है, और मैसेज ओपन करके देख लेते हैं। रुको मैसेज देख लेते हैं अभी। तो रुको, हाँ नंबर पुट करते हैं, नहीं हाँ हो रहा है, ठीक है। अभी मैसेज टाइप करके देख लेते हैं, ठीक है हो रहा है, ठीक है आ रहा है, ठीक है। और इसका जो बटन आप सुन सकते हो, सुना? अच्छा इंटर प्रेस करके देख लेते हैं। हाँ इंटर भी आ रहा है। बैक डिलीट बटन, हाँ बैक स्पेस होगा, बैक स्पेस देखो हो रहा है, ठीक है। तो भी सही है, काम तो ठीक ही कर रहे हैं। अच्छा फंक्शन जो एलईडी कहाँ से जल रहा है, रुको एलईडी देखते हैं। हाँ इसको प्रेस करके हुए F2, ये देखा प्रेस करते हुए, ठीक है। कलर सब ठीक ही दिख रहा है। तो सही था कीबोर्ड, अगर आपको पसंद आया तो आप खरीद भी सकते हो और वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, आपकी मर्जी। तो चलिए इस वीडियो के लिए इतना ही।
मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।